घरेलू उपाय में आपका स्वागत है। और आज हम आपको इस वीडियो में खांसी के कुछ ऐसे घरेलू उपचारों के बारे में बताने वाले हैं जिनसे आप अपने घर पर ही खांसी का उपचार कर सकते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहें। खांसी की समस्या होने पर आप सुकून से कोई काम नहीं कर सकते। खांसी किसी भी वजह से हो सकती है। बदलता मौसम, ठंडा गर्म खाना या पी लेना, या फिर धूल या किसी अन्य चीज से एलर्जी के कारण सूखी खांसी होने पर ज़्यादा तकलीफ होती है। आइए हम आपको खांसी से बचने के कुछ असरकार घरेलू उपाय के बारे में बताते हैं। गाय के दूध का 15 से 20 ग्राम घी और काली मिर्च को एक कटोरी में लेकर हल्की आंच में गर्म कीजिए। जब काली मिर्च गर्म हो जाए तो उसे थोड़ा सा ठंडा करके गर्म लगभग 20 ग्राम पीसी मिश्री मिला लीजिए। इसके बाद काली मिर्च निकाल कर खा लीजिए। इस खुराक को 2-3 दिन तक लेने से खांसी बंद हो जाती है। तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च, 1 नग काला मुनक्का, 5 ग्राम चोकर गेहूं का, 6 ग्राम मुलट्ठी, 3 ग्राम बनशफा के फूल को लेकर 20 ग्राम पानी में उबाल लीजिए। जब पानी आधा हो जाए तो उसे ठंडा करके छान लीजिए। फिर गर्म करें और बताशे डालकर रात को सोने के समय गरम गरम पी लीजिए। इस खुराक को 3-4 दिन तक लेने से खांसी ठीक हो जाएगी। खांसी होने पर सेंधा नमक की डली को आग पर अच्छे से गर्म कर लीजिए। जब नमक की डली गर्म होकर लाल हो जाए तो तुरंत आधा कप पानी में डालकर निकाल लीजिए। ऐसे सोने से पहले इस पानी को पीने से खांसी की काफ़ी आराम मिलता है। 1 ग्राम सेंधा नमक और 125 ग्राम पानी को आधा होने तक उबालिए। सुबह शाम इस पानी को पीने से खांसी में आराम मिलता है। खांसी आने पर सौंठ को दूध में डालकर उबाल लीजिए। शाम को सोते वक्त इस दूध को पी लीजिए। ऐसा करने से कुछ दिनों में खांसी ठीक हो जाती है। शहद, किशमिश और मुनक्के को मिलाकर खाने से खांसी ठीक हो जाती है। त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीने से खांसी में फ़ायदा होता है। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पीने से भी खांसी समाप्त होती है। हींग, त्रिफला, मुलट्ठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी खांसी में फ़ायदा मिलता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ खास तरीके जिनसे आप अपने घर पर ही अपने खांसी का इलाज कर सकते हैं और फ़ायदा पा सकते हैं। इसके लिए आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आशा करता हूँ कि इन तरीकों को अपनाकर आप भी अपने घर पर ही खांसी का इलाज करेंगे और फ़ायदा पाएंगे। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो या यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक या व्हाट्सएप पे शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब या चैनल घरेलू उपाय सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों इसे तुरंत सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी वाली वीडियो लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।